नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं न्यूज सर्कल। आइए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर। पंजाब में कोल्ड्रिफ कफ सिरप बैन। एमपी में 17 बच्चों की मौत के बाद आप सरकार का फैसला, कहा इसमें डायथिलीन ग्लाइकॉल की मिलावट। पंजाब सरकार ने भी कोल्ड्रिफ कफ सिरप की बिक्री और इसके उपयोग पर रोक लगा दी है। मध्य प्रदेश में इस सिरप के इस्तेमाल से 17 बच्चों की मौत हुई। इसके बाद पंजाब की आम आदमी पार्टी सरकार ने ये फैसला लिया है। इससे संबंधित सेहत विभाग की तरफ से आदेश जारी कर दिए गए हैं। पंजाब के सभी खुदरा विक्रेता, वितरक, पंजीकृत चिकित्सक, अस्पताल अथवा स्वास्थ्य सेवा संस्थान आदि इस प्रोडक्ट की खरीद, बिक्री या इसका उपयोग नहीं करेंगे। यदि राज्य में कोई स्टॉक पाया गया तो इसकी जानकारी खाद्य एवं औषधि प्रशासन को भेजने को कहा गया है। तमिलनाडु में बनी इस सिरप को डायथिलीन ग्लाइकॉल की मिलावट के चलते बैन किया गया है। मध्य प्रदेश में परीक्षण के दौरान खतरनाक पाई गई। ऑर्डर में कहा गया है कि मध्य प्रदेश की खाद्य एवं औषधि प्रशासन की औषधि परीक्षण प्रयोगशाला ने 4 अक्टूबर 2025 को एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार कोल्ड्रिफ सिरप नाम की दवा अच्छी गुणवत्ता वाली नहीं पाई गई है। तमिलनाडु में बनी इसमें जहरीले रसायन की पुष्टि। कोल्ड्रिफ सिरप का बैच नवंबर SR 13 श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स कांचीपुरम तमिलनाडु ने तैयार किया है। ये मई 2025 में बना और अप्रैल 2027 में खत्म होगा। इस सिरप में डायथिलीन ग्लाइकॉल 46.28% W/V की मिलावट पाई गई है, जो जहर के समान हानिकारक रसायन है और इससे सेहत को गंभीर नुकसान हो सकता है। सिरप की मौजूदगी की सूचना देने के लिए ईमेल एड्रेस जारी। ऑर्डर के आखिर में लिखा है कि ये सिरप यानी कोल्ड्रिफ मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में बच्चों की मौत से जुड़ी है, इसलिए पंजाब में इस दवा की बिक्री, वितरण और इस्तेमाल पर तुरंत रोक लगा दी गई है। पंजाब के सभी मेडिकल स्टोर, डिस्ट्रीब्यूटर, डॉक्टर और अस्पताल इस दवा को न बेचें, न खरीदें और न ही इस्तेमाल करें। अगर कहीं ये सिरप मौजूद है तो उसकी जानकारी तुरंत पंजाब खाद्य एवं औषधि प्रशासन दवा शाखा को ईमेल drugscontrol.fda@punjab.gov.in पर दें। कांचीपुर जिले के संगू वर्चत्रम में स्थित श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स की यूनिट से कोल्ड्रिफ सिरप बैच नंबर SR 13 जब्त किया गया। जांच में पता चला कि इसमें नॉन फार्माकोपिया ग्रेड प्रोपिलीन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल हुआ, जो संभवतः डायथिलीन ग्लाइकॉल यानी DEG और एथिलीन ग्लाइकॉल से दूषित था। दोनों ही केमिकल किडनी को नुकसान पहुंचाने वाले जहरीले पदार्थ हैं। जैसे ही सैंपल चेन्नई की सरकारी ड्रग्स टेस्टिंग लैब में भेजे गए, वहां से 24 घंटे में रिपोर्ट दी गई। इसमें पाया गया कि कोल्ड्रिफ सिरप का ये बैच 48.6% W/DEG से जहरीला और नॉट फॉर स्टैंडर्ड क्वालिटी है, जबकि अन्य 4 दवाओं रेस्पोलाइट DGLST और हिपसेंडिन सिरप को स्टैंडर्ड क्वालिटी का पाया गया। पूरे राज्य में कोल्ड्रिफ सिरप की बिक्री, वितरण पर तुरंत रोक लगाई गई। सभी ड्रग इंस्पेक्टर्स को थोक और रिटेल दुकानों से स्टॉक फ्रीज करने का आदेश दिया। ओडिशा और पुडुचेरी के अधिकारियों को भी अलर्ट किया गया। कंपनी को स्टॉक प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिया गया। मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस कैंसिल करने के लिए शो कॉज नोटिस भी भेजा गया। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए न्यूज सर्कल। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें व शेयर करें। ऐसे लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। अगर आप हमें फेसबुक या फिर इंस्टा के माध्यम से देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।